बाबा भक्तों के आने का टाइम हो गया है, गेट खोल दे बाबा। खोल दे गेट, खोल दे। नहीं यहाँ झाड़ू लगा है ना पोछा लगा है, लेकिन तुम गेट पहले खोल दो। है सब सामान पकड़ा पड़ा है, कमला पसंद तो कपड़ा है, लेकिन तुम गेट पहले खोल दो। है यहाँ तक कि हमारी गाड़ी हमारे पास नहीं है, कहाँ है हमारी गाड़ी? नमस्कार दोस्तों, मैं आपका प्यारा दोस्त विद्याधर विद्यार्थी मिमिक्री। दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लेकर के आया हूँ दोस्तों, आज मैं वो आवाज़ निकाल कर दिखाऊंगा, आप लोगों को सुनाऊंगा जो बहुत कम मिमिक्री आर्टिस्ट आवाज़ निकाल पाते हैं। जैसे कि आप सुनेंगे वो जल्दी से मिमिक्री आर्टिस्ट उस एक्टरों की आवाज़ नहीं निकालते हैं, या उन्होंने कोशिश नहीं की, या कोशिश की होगी तो बहुत कम निकालते हैं। आज मैं सेम आवाज़ मैं उन एक्टरों की निकाल कर दिखाऊंगा जिनकी लोग बहुत कम मिमिक्री करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को आवाज़ निकालूंगा किरण कुमार। जी हाँ, किरण कुमार की, जो आप लोग वाकिफ होंगे, जो फिल्म तेजाब में जो विलन के किरदार निभाते हैं, जो फिल्म धड़कन मूवी जो सुनील शेट्टी अक्षय कुमार की है, उसमें जो अंजलि के पिता का किरदार जो निभाते हैं वो है किरण कुमार। तो आइए किरण कुमार। अंजलि, मेरे हाथ में ये बंदूक को देखकर चौंक गई अंजलि? डरो नहीं, इसका इशारा तुम्हारी तरफ नहीं है, हो ही नहीं सकता। अरे मैंने तो आज तक तुम्हारे ऊपर उंगली तक नहीं उठाई है, बंदूक तो बहुत दूर की बात है। दुनिया में शायद ही ऐसे कोई माँ बाप होंगे जो अपनी औलाद को जख्म देना चाहेंगे, लेकिन न जाने कितनी ऐसे अनगिनत औलादें हैं जो अपने माँ बाप का सीना जख्मों से छलनी कर डालती हैं और अब तक नहीं करती हैं, जैसा कि आज तुम करना चाहती हो। हाँ अंजलि, तुम। तो दोस्तों ये थे, और इसके बाद आप लोगों को पंडित गंगाधर जी की आवाज़ शक्तिमान में मुकेश खन्ना जी निभाते हैं। देवी जी हम बता सकती हैं शक्तिमान भाई, पता देवी जी हम जानते हैं, क्योंकि हम तेरे पंडित गंगाधर विद्याधर मैं करना सकती गांव कुटिंडा पोर्ट डिखोलो जिला उत्तराखंड। आपने पूरा सुन लिया देवी जी। वैसे कैसा रहा हमारा नाम देवी जी? हम जानते हैं कि आप कहना चाहते हैं। जी हाँ, हम शक्तिमान भैया का पता भी जानते हैं, क्योंकि वो हमेशा हमारे पास में रहते हैं, क्योंकि उनका हम फोटो लेकर के घूमते हैं। जी हाँ, हम ही है पंडित गंगाधर। जी हाँ। और दोस्तों, और इसके बाद हमारे जो महाभारत में जो किरदार निभाते हैं उनकी आवाज़ निकालते हैं, जिनका नाम है दुर्योधन। वो उनका रियल नेम पुनीत एक्टर पुनीत है, तो पुनीत के नाम से वो जाने जाते हैं। तो बाकी वो उनका नाम दुर्योधन उस महाभारत में निभाए थे, और बहुत सारे कई फिल्मों में है, पुराना मंदिर में है और कुली फिल्म में भी हैं। वही पुनीत एक्टर जो कहते हैं कि फिल्म कुली में अमिताभ बच्चन के मुक्का लग जाता है पेट पर, तो उन्हीं के कारण से वो जख्मी हो जाते हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि मेज का कोना लगा था, कुछ लोग कहते हैं उनका मुक्का लगा था। तो ये फिल्म का सेट जो होता है वो शूटिंग पे ऐसे ही होता है कि एक दूसरे की अगर ज़रा भी थोड़ी सी लापरवाही या गलती से भी एक दूसरे का पंच लग जाए तो मतलब इंसान बहुत बड़े मतलब कि चोट खा सकता है, और या इसमें जान भी जा सकती है। इसलिए इसमें शूटिंग के वक्त पे कोई मजाक नहीं होता है। जब शूटिंग होती है, जो जैसा डायरेक्टर प्रोड्यूसर और डायरेक्शन का जो डायरेक्टर होता है, मास्टर होता है, तो वो जैसा कहते हैं वैसे ही उन लोगों को करना पड़ता है। बहुत सारे सेफ्टियों के साथ पे कुछ, और पहले समय में तो सेफ्टी इतना ज़्यादा था नहीं, तो लोग रियल ही करते थे। दोस्तों वही पुनीत एक्टर की आवाज़ सुनाऊंगा। फिल्म चीता का सुनाता हूँ, और चीता फिल्म में वो एक कमिश्नर का किरदार निभाते हैं, तो उसमें एक सुनाता हूँ। मिथुन से बोलते हैं, इंस्पेक्टर अमर, तुम जानते हो उन मुजरिमों की मेडिकल रिपोर्ट क्या है? एक का तुमने बाजू तोड़ दिया है, दूसरे का जबड़ा हिला है, और तीसरा जिंदगी और मौत के बीच सांस ले रहा है। तुम जानते हो इंस्पेक्टर अमर, पैर उतने ही फैलाने चाहिए जितने की उसकी हद है। तो दोस्तों ये थे पुनीत एक्टर की आवाज़। और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करें। दोस्तों आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, दोस्तों में कमेंट नहीं करते हैं कौन सी आवाज़ सुननी है, तो बहुत ही प्लीज़ दोस्तों आप लोग ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें, कमेंट किया करें, और चैनल को अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब किया करें। बहुत बहुत धन्यवाद।